नमस्कार, मैं सरिता सोनी और आप देख रहे हैं बीकेटी न्यूज 24। आज की कुछ खास खबरों को जानने के लिए आइए चलते हैं खबरों की ओर। मूसलाधार बारिश से तहसील गरौठा ब्लॉक बामोर के ग्राम ककरवई का हाल बेहाल, जीवन अस्त व्यस्त, खरीफ की फसलें चौपट, जिसमें तेल और उर्द की फसलें खेतों के जलमग्न हो जाने से पूरी तरह नष्ट हो चुकी हैं। मूंगफली की लगभग फसलों में भी 70% से ज़्यादा नुकसान है। हमारे संवाददाता से दूरभाष पर बात करते हुए किसान नेता ककरवई गांव निवासी बीरन सिंह यादव बीरू नाटा ने बताया कि आज रात भर हुई मूसलाधार बारिश से गांव के किसानों की फसलें खेतों में अधिक जलभराव के कारण बर्बाद हो चुकी हैं। गांव में दर्जनों लोगों के मकान गिर गए हैं। उन्होंने हमारे चैनल के माध्यम से तहसील एवं जिला प्रशासन से ककरवई गांव के लोगों को हुए नुकसान की भरपाई कर मुआवजे दिलाए जाने की मांग की है। रिपोर्ट राजेंद्र सिंह बुंदेला।